हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज हम बनाएंगे चिकन भुना मसाला, जो कि बहुत ही टेस्टी और इजी है बनाने में। तो चलिए फिर देखिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो गाइस, यहाँ पे हमने 1 किलो चिकन लिया है। इसमें अब हम इसमें 2 टेबल स्पून हम इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट डाल देंगे। और यहाँ पे हमने 1 कप के करीब इसमें दही डाला है। और अब यहाँ पे हम 1 टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर और हाफ़ टी स्पून इसमें हल्दी डाल रहे हैं हम, और 1 टीस्पून इसमें नमक डालेंगे। और यहाँ पे 1 टीस्पून हम इसमें गरम मसाले का पाउडर डाल देंगे। अब इसको अच्छे से मिक्स करके मैरिनेट करके हम इसको रख देंगे। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और आधे घंटे के करीब इसको हम मैरिनेट करके साइड में रख देते हैं। तो वैसे यहाँ पे एक चॉपर ले लेंगे। इसमें हम 8 से 10 लहसुन के जवे और 1 इंच अदरक का टुकड़ा डाल देंगे और 7 से 8 हरी मिर्चें डाल के इनको चॉप कर लेंगे। तो देखिए इसी तरीके से हमने इसको चॉपर में डाल के, ये हमें इतना मोटा मोटा ही रखना है, ज़्यादा बारीक नहीं करना है। इसी तरीके से इसको रखेंगे। अब यहाँ पे हम थोड़े मसाले लेंगे। 1 चम्मच धनिया, हाफ़ टी स्पून काली मिर्च, जावित्री का फूल, 1 दालचीनी का टुकड़ा, 4 से 5 हरी इलायची, 1 चम्मच जीरा, 2 बड़ी इलायची और 6 से 7 लौंग लेंगे। अब इनको हम भून लेंगे। तो देखिए इनको हमें भूनना है इसी तरीके से। यहाँ पे मसाला हमारा भुन चुका है। इसको हम निकाल लेंगे और ठंडा करके बाद में पीस लेंगे। अब यहाँ पे हमने एक बर्तन ले लिया है। इसमें आधा कप इसमें हम ऑयल डाल देंगे। इसको तेल को अच्छे से गर्म कर लेंगे। मैंने सरसों का तेल लिया है, कुछ भी ले सकते हैं। और इसमें मैंने 2 तेज़पत्ते, 1 चम्मच जीरा, इनको हम अच्छे से भून लेंगे। फिर जो हमने मसाला तैयार किया था, कुटा हुआ मसाला, इसमें डाल देंगे। इसको भी अच्छे से भूनेंगे। फिर यहाँ पे मैंने 3 से 4 प्याज लिए थे, जिनको हमने फाइन चॉप कर लिया था। और अब इसको अच्छे से फ्राई होने देंगे। हमें इसको ज़्यादा फ्राई नहीं करना, हमें इसका बस रंग बदलने तक फ्राई करना है। तो ये देखिए यहाँ पे हो चुका है। और अब यहाँ पे मैंने एक बड़े साइज़ का टमाटर लिया था, उसको बारीक काट लिया था। यहाँ पे हम इसको डाल देंगे। इसको भी अच्छे से पकाएंगे। और अब यहाँ पे हम इसमें एक आधा चम्मच नमक और अब यहाँ पे हम इसमें आधी चम्मच हल्दी, 1 चम्मच लाल मिर्ची का पाउडर, और अब यहाँ पे हम थोड़ा सा गरम मसाला और डाल देंगे, बिल्कुल हाफ़ टी स्पून बस। और अब इसको अच्छे से हम पका लेंगे। जैसे ही मसाला भुनेगा, बस हमें मसाला भूनना है थोड़ी सी देर, 2 मिनट के लिए। इसी तरीके से मसाले को भून लेंगे हम जब तक कि टमाटर बिल्कुल सॉफ़्ट हो जाएंगे। तो आप देख सकते हैं टमाटर बिल्कुल सॉफ़्ट हो गए हैं। अब जो चिकन हमने मैरिनेट करके रखा था, वो चिकन हम इसमें डाल देंगे और इसको भी हम अच्छे से 2 से 4 मिनट के लिए पहले भून लेंगे। अच्छे से भूनना है इसको। तब देखिए यहाँ पे मसाला भी भून चुका है, चिकन भी भून चुका है। और अब जो मसाला हमने तैयार किया था, भुना था, उसको हमने पीस लिया है। यहाँ पे हम इसको डाल देंगे। अब मसाले को डालने के बाद भी हम इसको 5 मिनट के लिए भून लेंगे। ये देखिए चिकन हमारा अच्छे से भुन चुका है, ये अब आप देख सकते हैं। और अब इसको हम ढक के 5 मिनट के लिए पका लेंगे। तो देखिए 5 मिनट हो चुके हैं। अब मैं आपको दिखा देती हूँ कितने अच्छे से तैयार हो चुका है ये, और सारा तेल भी ऊपर आ चुका है। अब इसको हम गैस बंद कर देंगे। तो यहाँ पे मैं आपको निकाल के और सर्व करके दिखाती हूँ। ये देखिए गाइस, ये निकाल दिया है मैंने, सर्व कर दिया है। अब आप इसको रोटी के साथ, चावल के साथ खा सकते हैं। तो एक बार आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी। तो हमारे चैनल को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो।